અમદાવાદ બુક ક્લબ દ્વારા એન ઇવિનિંગ વિથ સુમંત બત્રાનું આયોજન કરાયું આ પ્રસંગે સુમંત બત્રાની બુક અનારકલીનું વિમોચન કરાયું અમદાવાદ બુક ક્લબ દ્વારા એલાયન્સ ફ્રાન્સાઇઝ ડી અમદાવાદ ખાતે એન ઇવિનિંગ વિથ સુમંત બત્રા ઇવેન્ટનું આયોજન કરાયું હતું જેમાં સુમંત બત્રાની તેમની નવનીતમ બુક અનારકલીનું વિમોચન પણ કરવામાં આવ્યું હતું પ્રખ્યાત લેખક સુમંત બત્રાએ તેમના નવનીતમ પુસ્તક અનારકલી પર ચર્ચા કરીને શ્રોતાઓને મંત્રમુગ્ધ કર્યા હતા સુમંત બત્રાએ વ્યક્તિગત ઉચકાઓ તેમના લેખન પાછળની સર્જનાત્મકતા પ્રક્રિયા અને તેમના વર્ણનને આકાર આપનાર ઐતિહાસિક અને સાંસ્કૃતિક પ્રભાવો શેર કર્યા હતા તેમની સ્ટોરી ટેલિંગ અને ઊંડી આંતરદ્રષ્ટિએ ઉપસ્થિત લોકોને આકર્ષિત કર્યા હતા લાઇવ પેનલ ડિસ્કશનમાં લેખન કાર્ય અંગે ચર્ચાઓ કરવામાં આવી હતી આ કાર્યક્રમમાં સાહિત્ય રસિકોના વિવિધ જૂથે હાજરી આપી હતી જેમાં પ્રેસના સભ્યો વિદ્વાનો વિદ્યાર્થીઓ અને ઉત્સુક વાચકો સામેલ હતા જેઓ ડોક્ટર બત્રાની સાહિત્ય સફરની ઊંડી સમજ મેળવવા આતુર હતા વાર્તાલાપ પછી આનંદદાયક રાત્રિ ભોજન કરવામાં આવ્યું હતું જેમાં ઉપસ્થિતોને સાંજની તેમની મનપસંદ ક્ષણો સાથે જોડવા વિચારો શેર કરવા અને ચર્ચા કરવાની તક મળી હતી अहमदाबाद बुक क्लब प्रेसिडेंट श्रद्धा आहूजा रामाणी आ इवेंट पर पुता विचारों रजू करता एंड हमें बताते हुए बहुत गर्व हो रहा है कि आज हमारे पास एक बहुत ही जाने माने ऑथर श्री सुमंत बत्रा जो दिल्ली से आए हैं अपनी बहुत ही खूबसूरत किताब अनारली के बारे में बात करना चाहते हैं अहमदाबाद एक ऐसा शहर है जो लोगों की संस्कृति को ग्रो कराने में बहुत ज़्यादा कोऑपरेट करता रहा है उसी तरीके का एक ऑपरेशन देखने मिलेगा साथ ही आपने भी ये बुक पढ़ी है अनारकली तो अनारकली को जिस तरीके से हम सोचते हैं कि सलीम की अनारकली जब लोग ये किताब पढ़ेंगे तब उन्हें पता चलेगा कि ये सिर्फ सलीम की अनारकली नहीं है एक राइटर की क्रिएटिव लिबर्टी है और एक राइटर का स्वागत करना हम अहमदाबादियों का कर्तव्य है वही हम अहमदाबाद बुक क्लब के द्वारा कर रहे हैं और आज मैं अहमदाबाद में हूँ अहमदाबाद बुक क्लब के इन्विटेशन पे अपनी किताब अनारकली को लॉन्च करने के लिए उस पर बुक डिस्कशन के लिए ये किताब चार पाँच महीने पहले लॉन्च हुई और इसका जो लॉन्च है पूरी इंडिया में डिफरेंट डिफरेंट शहरों में हो रहा है और आज मैं अहमदाबाद में हूँ और मैं जैसे मैंने कहा मुझे खुशी हो रही है अहमदाबाद के लोग जो है किताबें पढ़ने में बहुत रुचि रखते हैं और ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि एक लेखक के लिए सबसे बड़ी बात वो हैं जो उनकी किताबों को पढ़ते हैं तो इसलिए मैं आज यहाँ आकर के बहुत खुश हूँ अनारकली ऑलरेडी एक नेशनल सेलर बन चुकी है लोगों ने उसको बहुत प्रेम दिया है और मुझे खुशी होगी कि अगर अहमदाबाद के लोग भी इस किताब को खरीदें और पढ़ें और उसको अपना प्रेम दें अनारकली जो है एक हिस्टोरिकल फिक्शन है ये पिछले पाँच सालों में 500 सालों में पहली एक ऐसी किताब है कॉम्प्रिहेंसिव अनारकली के बारे में आपने उसके बारे में फिल्मों में सुना होगा मुगल आज़म अनारकली कहीं ना कहीं उसके बारे में आ, और किताबों में उसका ज़िक्र सुना होगा पर कहीं पे भी अनारकली पे आज तक कोई किताब नहीं रही तो ये अपने आप में ही एक अलग तरह की बात है अनारकली उस कैरेक्टर उस लड़की जिसको आपने फिल्मों में देखा कि दीवार में चुनवा दिया गया उसकी कहानी उसका बचपन कहाँ वो पैदा हुई कौन उसके माता पिता थे कहाँ से वो हिंदुस्तान आई कहाँ उसने कथक सीखा कैसे वो अकबर के दरबार में पहुँची जहाँ पर उसको सलमान सलीम से मुलाकात हुई और कैसे दोनों में प्यार हुआ मगर क्या सच में वजह थी कि अकबर को ये रिश्ता पसंद नहीं था क्या वो सिर्फ इसलिए कि वो एक स्लेव थी नर्तकी थी या उसके बिना उसके पीछे और भी कारण था और क्या वजह थी कि अनारकली इतनी 16 साल की उम्र में भी एक स्ट्रॉन्ग लड़की थी और वो अकबर से भी कन्फ्रेंटेशन लेने को तैयार हो गई क्योंकि उसकी जो उसका जो बचपना था जहाँ जिसको जो उसके पेरेंट्स थे, उनका जो इसपे इन्फ्लुएंस था। रिपोर्ट संजीव राजपूत साथ है सिंपल ठक्कर टीवी 9 गुजरात अहमदाबाद ज्योति राव टीवी 9 गुजरात निर्भय निष्पक्ष निरंतर।